हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल टॉय स्नैक्स रिव्यू में। और आज हम फिर से एक और न्यू कलेक्शन के साथ आ गए हैं। तो आज मेरे पास है एटीएम लॉलीपॉप स्नैक्स, मोटू पतलू रिंग, स्पीडो टॉय स्नैक्स। सो फ्रेंड्स, इनमें काफ़ी अमेजिंग गिफ्ट निकलते हैं। तो एटीएम में निकल सकते हैं हमारे पैसे, और लॉलीपॉप स्नैक्स में निकल सकते हैं हमारे लॉलीपॉप और एक और फ्री गिफ्ट। और मोटू पतलू स्पीडो टॉयस में निकल सकते हैं हमारी कार, बाइक, साइकिल, ऐसे ही काफ़ी अमेजिंग टॉयस। तो फ्रेंड्स, चलिए फटाफट से हमारी फर्स्ट पैकेट की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, जो कि है एटीएम। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इसे कट। तो फर्स्ट पैकेट हो चुकी है हमारी कट। यार डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे 1 रुपीज़ का कॉइन निकला है। तो इसे रख लेते हैं हम साइड में। अब कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट पैकेट को कट, जो कि है लॉलीपॉप स्नैक्स। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। तो इसको भी कर लिया हमने कट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी एक स्पिनर निकली है, जो कि काफ़ी प्यारी लग रही है देखने में। तो मैं चला के दिखाता हूँ यहाँ। तो काफ़ी प्यारी स्पिनर है, स्काई ब्लू कलर की। और इसे भी रख लेते हैं हम साइड में। अब कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट स्नैक स्क्वाड, जो कि है मोटू पतलू स्पीडो टॉय स्नैक्स। उसमें भी काफ़ी अमेजिंग गिफ्ट निकलते हैं। तो इसको भी कर लेते हैं हम कट। इस पैकेट में हो चुकी है हमारी कट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे एक रेड कलर का स्कूटर निकला है। क्योंकि देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। ब्लैक कलर के टायर है इसके। रेड कलर का स्कूटर है ये। तो इसे भी रख लेते हैं हम साइड में। तो अब कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट पैकेट को कट। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक हमारे ऑरेंज कलर का स्केटबोर्ड निकला है, जो कि लॉकेट वाला है। इसे हम लॉकेट बना के पहन सकते हैं गले में। और ऑरेंज कलर का काफ़ी प्यारा स्केटबोर्ड है ये, काफ़ी प्यारा है। और इसे रख लेते हैं हम साइड में।
कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट पैकेट को कट। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी एक शूटर निकली है कि ऐसी आपको चला के दिखाता हूँ। तो काफ़ी अच्छी शूटर निकली है। इसे रख लेते हैं हम साइड में। अब कर लेते हैं हमारे लास्ट पैकेट को कट। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। लास्ट पैकेट भी हो चुकी है हमारी कट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी एक येलो कलर की टॉर्च निकली है। ये देखिए काफी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है, काफी रोशनी आ रही है इसकी। तो येलो कलर की हमारी काफ़ी प्यारी टॉर्च निकली है। तो इसे भी रख लेते हैं हम साइड में। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दें। तब तक के लिए बाय बाय।